આ પ્રસંગે સંપ ગ્રુપના ફાઉન્ડર અને ચેરમેન રીતે પટેલે આણંદ ખાતે સાહીઠ લીજન્ડ ક્રિકેટ લીગની જાહેરાત કરી હતી અને આ પ્રસંગે પ્રખ્યાત બોલીવુડ અભિનેતા સુનિલ શેટ્ટી અને પરવીન ડબાસ અને અભિનેત્રી પ્રીતિ જગ્યાની વિશેષ ઉપસ્થિતિ રહી હતી આ ગ્રુપના પ્રતિનિધિઓ રીચા અને અક્ષર પટેલે મહેમાનોનું સ્વાગત કર્યું ગ્રુપના ફાઉન્ડર અને ચેરમેન રિતેશ પટેલ અને જાણીતા અભિનેતા અને સ્પોર્ટ્સના શોખીન સુનિલ શેટ્ટીએ પ્રોજેક્ટ માટે તેમના વિચારો શેર કર્યા આનો હેતુ યુએસમાં યુએસટી ટેન માસ્ટર્સની સફળતાના આધારે આંતરરાષ્ટ્રીય દિગ્ગજ ક્રિકેટરોને ભારતમાં લાવવાનું છે આ લીગ માટે દિલ્હી પંજાબ હરિયાણા ઉત્તરપ્રદેશ ઉત્તરાખંડ મધ્યપ્રદેશ રાજસ્થાન કેરળ બિહાર ઓડિશા હૈદરાબાદ આસામ મણિપુર મેઘાલય મહારાષ્ટ્ર અને ગુજરાત સહિત દેશના તમામ ભાગોમાંથી કુસ્તીબાજુની પસંદગી કરવામાં આવે છે કે જેઓ ઘણા કરતા હોય છે एक्साइटिंग है सम ग्रुप जो भी कर रहा है बहुत ही एक्साइटिंग है जो करते आए हैं वो बहुत एक्साइटिंग है और आज यहाँ क्योंकि हम अपनी देश बात अपनी की बात कर रहे हैं अपनी मिट्टी की बात कर रहे हैं आनंद की बात कर रहे हैं जहाँ से शुरुआत हो रही uh, 60 बॉल दैट इज 10 ओवर्स मोर देन 60 प्लेयर्स uh, जो लेजेंड्स के साथ है वो जो स्पॉट आई थिंक नितेश भाई की थॉट है वो याद लेकर आए विच इज एब्सोलूटली ब्रिलियंट Of course, cricket ही जा रहा है और आप हर जगह देखते हो तो cricket, uh, cricket वाला हुआ लेकिन साथ साथ एक्साइटिंग बात ये भी है मेरे लिए बहुत एक्साइटिंग बात है कि सम गेट्स इन्वॉल्वी द प्रो पंजाली uh, जो पिछले एक या दो साल में ही नंबर टू स्पॉट बन के ऊपर के आया हुआ है विच इज वेरी वेरी एक्साइटिंग क्योंकि मेरा बचपन निकला क्रिकेट खेलते हुए और पंजा लड़ते हुए ही uh, एक ऐसा स्पॉट जो घर घर में खेला जाता है एक ऐसा स्पॉट जो शायद हर नुक्कड़ में खेला जाता है विच इज विच इज ब्रिलियंट सो बहुत प्रवीण एंड चाइल्ड तो मैं यही चाहूँगा कि वो, वो लोग आपको ज्यादा बताए इसके बारे में बट आई एम हैप्पी एंड प्राउड आई एम ऑफ्सो पूरा तो यहाँ गुजरात में आनंद में आके बहुत अच्छा लगा और रितेश जी के साथ जुड़ना ये हमारे लिए बहुत uh, बहुत ही गर्व की बात है रितेश जी ने ऑलरेडी स्पोर्ट में बहुत कुछ कर रहे हैं और स्पोर्ट को बहुत बढ़ावा दे रहे हैं आप जैसे देख रहे हैं कि हमारी गवर्नमेंट भी स्पोर्ट को बहुत बढ़ावा दे रही है और आज वो हमारे प्रो पंजा लीग में जुड़ गए हैं हमारे साथ और उन्होंने गुजरात फ्रेंचाइजी एक्वायर की है उसके लिए मैं उन्हें बहुत शुभकामनाएं भी देना चाहूँगी और प्रो पंजा लीग को भी शुभकामनाएं देना चाहूँगी कि एक ऐसे इंसान आज फ्रेंचाइजी ओन करते हैं जिन्होंने स्पोर्ट में इतनी मेहनत की और प्रो पंजा लीग के बारे में हम सभी ने बातें ऑलरेडी की हैं मैं यही कहना चाहूँगी कि ये जैसे परवीन ने कहा ये एक ऐसा स्पोर्ट है जिसकी एंट्री लेवल फाइनेंशियल एंट्री पॉइंट इतनी ज़्यादा नहीं है जैसे दूसरे स्पोर्ट्स हैं प्लस ये हर घर घर में खेला गया है हर बच्चा बच्चा खे, ने खेला है ये स्पोर्ट और अब ये स्पोर्ट की पॉपुलैरिटी ही दिखा रही है कि ये स्पोर्ट कितना बढ़ बढ़ सकता है और जैसे कि रितेश जी ने कहा सिर्फ इंडिया में नहीं इस स्पोर्ट का यही पोटेंशियल है कि ये सारे वर्ल्ड में बढ़े क्योंकि वर्ल्ड में हर एक इंसान खेलता है ये स्पोर्ट और काफ़ी कंट्रीज़ में ऑलरेडी बहुत पॉपुलर हो चुका है वर्ल्ड की सारी की दुनिया की आंखें जो है आज इंडिया पे है कि आम रेसलिंग का इतना बड़ा लीग जो है आज तक दुनिया में कहीं नहीं हुआ है तो सारी दुनिया के जो एथलीट है आम रेसलिंग एथलीट्स और कंट्रीज है वो सब आज इंडिया आना चाहते हैं तो ये ना सिर्फ गुजरात के लिए हमारे पूरे भारत के लिए एक बहुत बड़ा मौका है इंडिया कैन बी द सुपर पावर एंड द लीडिंग पावर इन आमरेस्टिंग ये एक ऐसा स्पोर्ट है जहाँ पे हमारा ऑलरेडी द वर्ल्ड लार्जेस्ट लीग कहा जाता है सो वी आर वेरी हैप्पी टू बीयर गुजरात और बहुत अच्छा लगा रितेश जी के साथ आप नेहाड़ी रहो जनता जमावट आजादी समाचारों